हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे फार्म एनिमल्स नेम। तो चलिए शुरू करते हैं। ये है कैमल। कैमल को हिंदी में ऊंट कहते हैं। क्या है ये है कैमल। ये है बुफेलो। बुफेलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। क्या है ये है बुफेलो। ये है पिग। पिग को हिंदी में सुअर कहते हैं। क्या है ये है पिग। ये है शीप। शीप को हिंदी में भेड़ कहते हैं। क्या है ये है शीप। ये है फिश। फिश को हिंदी में मछली कहते हैं। क्या है ये है फिश। ये है ऑक्स। ऑक्स को हिंदी में बैल कहते हैं। क्या है ये है ऑक्स। ये है काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं। क्या है ये है काऊ। ये है डोंकी। डोंकी को हिंदी में गधा कहते हैं। क्या है ये है डोंकी। ये है गॉट। गॉट को हिंदी में बकरी कहते हैं। क्या है ये है गॉट। ये है हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। क्या है ये है हैन। ये है मोंकी। मोंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं। क्या है ये है मोंकी। ये है ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शतुरमुर्ग कहते हैं। क्या है ये है ऑस्ट्रिच। ये है हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं। क्या है ये है हॉर्स। ये है डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। क्या है ये है डक। ये है पिजन। पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। क्या है ये है पिजन। ये है कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। क्या है ये है कैट। ये है टर्की। टर्की को हिंदी में टर्की कहते हैं। क्या है ये है टर्की। ये है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी कहते हैं। क्या है ये है एलिफेंट। ये है गिनी पिग। गिनी पिग को हिंदी में गिनी सुअर कहते हैं। क्या है ये है गिनी पिग। ये है पैरट। पैरट को हिंदी में तोता कहते हैं। क्या है ये है पैरट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।